नमस्कार जय जगन्नाथ आपण केमती अच्छा आशा कर भल आउटे फ्रेश ब्लॉग आपको बहुत बहुत स्वागत। तो ये संध्या 7टा आज बहुत लेट ब्लॉग स्टार्ट कर दिन में बहुत सारा कम था तो मुझे पलि गोटे बाहर गोटे कम आसिक वीडियो हाफ एडिट होता पूरा हाफ एडिट कर पूरा कंप्लीट कर वीडियोटा पकई आपको पहुँच जाइए निश्चय भल पाई आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज ये वीडियो आम गोटे बढ़िया फूड रिव्यू करा आपने एत सारा रेकमेंड करते कि भाई कटकर सब बेस्ट बिरियानी जानते सेटा हूँ DFC दादा बिरियानी। ठीक अच्छे मुझे भी जाइनी मोर फास्ट टाइम तो आम प्रियर मोर पर जाऊँ कटक पाखापी हो 7टा से पहुँचू 8टा 8:30 हो मामा को नहीं था मामा ट्यूशन पड़े आज ये स्पेशल वीडियोटा हूँ आम खास कर कटक भाई भौणी मानी से सब बहुत मत मेसेज कर कि भाई DFC आसतु DFC आसतु मुझे DFC जाइनी आ समस्त कहते DFC बहुत बढ़िया बिरियानी मिले पूरा नंबर 1 बिरियानी मिले। तो चलतु आज टेस्ट करिया देखिए केमती लगे। आज ट्रैफिक पूरा बहुत रस ए बामा मामा बामा कौन कौन डाकुछ हां देखो जी मामा आइकी एटी पेट्रोल पके दी जिवा कौन पेट्रोल केते पकेओ गाड़ी रे 8टा हो गलानी बिरियानी थिबो तो नले फेरी के आसिया। अरे भाई कोन आइलानी कोठी कोठी जते पेट्रोल पंप देखिस ना ए पेट्रोल पंप रे सर्विस अलग प्रकार पूरा संगे संगे सर्विस एटी आसो सेटी आसो बोलो गाइड करंदी। हाँ दे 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 टोटल 60 एटी गला 8टा जब बिरियानी न मिलला दहीबरा खाई आसे पड़ियो से पूरा जे टॉप फ्लोर रहउथो ना सेठी पूरा मजा लागुथो ना। हां हम देखुतले एटा कंप्लीट है ना। हां मस्त लागुथो पवन माने मुंडो खराब। खाया पिया लोक में कटक पूरा बेस्ट प्लेस खाली बुली बुली खाऊ विभिन्न प्रकार आइटम बहुत बढ़िया बढ़िया आइटम। 300 meters turn left। ओहो फाइनल आसी पहुँचला मैं बोर्डटा देखा बोधे एटा कौन DFC तो हाँ DFC रेडी कौन पार्किंग करके जीवा आ तो फाइनल एत खोजाखोजी कला आसी पहुँचे DFC। केते भिड़ अच्छे तो फाइनल भितर बहुत भिड़ अच्छे बहुत भिड़ सेपट रूम आम जन बस पछड़ पूरा टेबुल सब फिलअप। चिकेन बिरियानी आम अर्डर कर चिकेन बिरियानी सरी जाइए मटन बिरियानी खाली अच्छे 2टा मटन बिरियानी 2टा अर्डर कर दीचु पर टेस्ट कला से डायरेक्ट आईटा को अटैक सॉफ्ट राइस मटनटा बहुत बड़ा बासन अच्छे पूरा कौन कले बढ़िया माने सॉफ्ट अच्छे जना पड़े हाथ मारिक जना पड़े खाइले देखा कौन लगुच एक्चुअली साउंड इको मैंने बहुत लोक अच्छे आग साउंड हो भिड़ तो जानते बहुत भल बासना अच्छे टेस्ट कर देखिए केन बहुत आम कटक भाई मैंने रिक्वेस्ट करते कि भाई DFC आसतु के अंदर अंदर देखा एडजस्ट करदे कहीं लाइट टे प्रोब्लेम अच्छे एपटू आसने लाइट होगी अंदर हो ये बिरियानी गोटे नुआ डिश तैयारी कर परी जोटा कि देख सब पिज बाछी बाछी आनी पके सारे सब गोटे गोटे कर बाछुच से गोलेब गोटे अलग टाइप गोटे बिरियानी बनइब से देखुच आहरी अच्छी तो आहरी बाहर कर के डिफरेंट ना तो कटक बिरियानी टेस्ट करनु। हाँ मटन पीसटा खा जान जी दरकार एक्चुअली कौन कि बिरियानी पूरा मैंने सरी सारी आइलानी कथे ना बहुत टेस्ट अच्छे खाली गोले गोले खाइबा राइस क्वालिटी एक्चुअली भल राइसटा पूरा सॉफ्ट अच्छे तो बिरियानी ना जी मसला दरकार बेसी ना मत एमती बिरियानी भल लगे जोटा कि राइसटा ह्वाइट ह्वाइट देख बेसी स्पाइसी न सब
ଲାଗିଲା ରାଇତାଟା ମୋତେ ଏଇଟା ହେଉଛି ରାଇତାଟା ବେଶୀ ଭଲ ଲାଗୁଛି କ'ଣ ପାଇଁ ମାନେ ଯେତିକି ଦରକାର ନା ଖଟା ସେତିକି ଭଲ ଦହିଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି ରାଇତାରେ। ମୁଁ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଫିଲ୍ କଲି କଟକରେ କ'ଣ ଫେମସ୍ ହେଲା ଦହିବରା ହେଲା, ଦହିବରାରେ ଦହି ପାଣି ପିଅନ୍ତି ଆଉ ରାଇତାଟି ବି ପୁରା ସେମ୍ ଫ୍ଲେଭର୍ ଆସୁଛି, ବୁଝିପାରିଲ ତ, ଘର ଦହିବରା ଟେଷ୍ଟ। ରାଇତାରେ କିଛି ନ ପଡ଼ିକି ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି। ମଟନ୍ ପିସ୍ ବି ପୁରା ସଫିସିଏଣ୍ଟ ଅଛି, ପାଖାପାଖି ଗଣିନି ତଥାପି ସେଇ 6-7 ପିସ୍ ହେବ, ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସ୍ ମିଶାମିଶି ସବୁ ଅଛି ଆଉ। ଭାଇ ସେ ରାଇତା ଉଡ଼େଇ ସାରିଲାଣି ଟୋଟାଲ୍। ରାଇସ୍ ପକେଇ ଖାଉଛି ରାଇତାରେ, ତା ଗୋଟେ ମନ ପାଇଯାଇଛି ଆଉ। ଆରେ ବା ପରି କ'ଣ ତୁ ନ୍ୟୁ ଆଇଡ଼ିଆ ଓହୋ ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା ଡିଷ୍ଟର୍ବ କରନି ଖାଇଦେଉ ସେ। ସେଇଟା ଗୋଟେ ଆମେ ମଟନ୍ କଷା ଅର୍ଡ଼ର କରୁଛୁ, ବିରିୟାନୀ ତ ଫେମସ୍ ତା ସହିତ ମଟନ୍ କିମା କଲେ ଯେଟା ଫେମସ୍, ଆଉ ସେଇଟା ସରିଯାଇଛି ଯେହେତୁ ଆମେ ମଟନ୍ କଷା ଗୋଟେ ଅର୍ଡ଼ର ହେଇଛି ଆଉ। ବା ତାଙ୍କ ପିସରେ ଆସିଛି ଆଉ। ନେ ଟିକେ ପିଆଜ ବାଛିକି ଦେବେ। वाह एटा हूँ मटन कषा, देखिए गोटे पीस कौन अच्छे मटन कषा टेस्ट कर देखिए। टिके मिठा लगे तो भाई मैंने खाई पी पूरा पेट फुल, मनटा भी शांति। बिल्टा भी आसी छात को चलन जा गाड़ी की रिव्यू दबा घर को जावा। तो देखो एटा हूँ बिल आउ प्राइस है बिरियानी आमर 210 लेखा, दुईटा 420 आउ मटन कषाटा अच्छी 150 टंका, चिकेन पकोड़ा है 100 टंका, आउ कोल्ड ड्रिंक्स है दुईटा मसला कोल्ड ड्रिंक्स जोटा 80 टंका टोटाल 750 सब मिसामिशी 783 आउ ठीक अच्छे CGST SGST मिसिकी आउ। पर मत रिव्यू करदेवनी तू देख तू खाइलु मु तो खाइला किसी कही किसी कहीदेली टिके कौन कहीदेवी किसी कह सत कहलु तो टोकीची टिके तू मत कहीं टोकुच। तो फास्ट अच्छी मटन बिरियानी 210 प्राइस अनुसार मैंने क्वालिटी बहुत बढ़िया था, मैंने कटक बिरियानी जमी स्टाइल थाए ना, मुझे खाई पाखापी 2 थर खंडे कटक बिरियानी आउ पूरा बढ़िया लगे। मटन पीसटा भी बास्ना जना पड़े मैंने भल अच्छी पर ये कथा कहीदे ना पर ये कथा कहीदे आम घर को जा घर जा भल रिव्यू देवी। तो एठू आम घर हूँ पूरा 24 किलोमीटर टे दहीबरा खाई पड़े पेट ना कटक आसू दहीबरा खाऊनी तार मूल्य कौन रखी रही कटक दहीबरा भाई कटक दहीबरा मु भाई नाई मु कटक दहीबरा राति अधरे खाईदेवी अलग कौन दहीबरा मुझे खाई कटर द्वारा मुझे खाई शोई पड़ी राति 1 hour later फाइनली घर पहुंची रिव्यू टाइम। तो लाइट आउ साउंड टा पेंटिंग माफ कर देबे काना बहुत क्राउड थिला और टिके एम्बियंस टा भलो थिला माने रेस्टोरेंट जेमति बहुत बड़ा थिला टिके लाइट टिके अंधार ए थी किंतु जेहेतु वीडियो कला टिके भूलभाल हो तो ये माफ करदेवे कहीं देखो मुझे प्रिपेयर हो जाए मुझे सब भावे कौन कले मुझे गोटे आपड़ी नर्माल गोटे मनीष चाहते खाया मैंने कस्टमर नर्माल मनीष कौन गोटे कस्टमर हिसाब से मुझे खाया बुझे तो एमती गोटे क्रिएटर कि यूट्यूबर हिसाब से मुझे खाए कि मुझे वीडियो बनैबू पूरा लाइट फाइट धरिकी सेमती मुझे जाए मुझे नर्माल जमी गोटे नर्माल मनीष धर आम खाइबार अच्छे आम पलैबा खाली मुझे सेमती जाए तो मुझे सब जिनसा ना मैंने टी ओरिजिनल टाइप देखा चेष्टा करें मैंने आपड़ जाइना सेम फिलिंग हम हाँ मुझे आसिकी एमती खाइली एमती लाइट थी सेमती लगे बुझे तो पूरा जहाँ देखिए ना ताहा ही लगे। तो सामान फास्ट स्टार्ट करी बिरियानी बहुत बढ़िया था पीस राइस फ्लेवर जहाँ कहीपर सब पूरा 1 नंबर था जमी कटक बिरियानी स्टाइल जमी लगे से भाई पूरा डिटो सेम टू सेम बहुत बढ़िया लगे बहुत साटिस्फैक्शन लगे खाला बेलू। तो जमी खाଇବା मजा कहते रायता पूरा 1 नंबर लगे विश्वास कर बहुत बढ़िया टेस्ट था से बिरियानी को जमी रायता दरकार ना पूरा परफेक्ट से रायता होता बिरियानी पूरा बोबाल लगे बुझे तो रायता बिरियानी पूरा बोबाल बाकी रहा चिकेन सॉरी मटन कषा मटन कली से क्वांटिटी क्वालिटी सब भल था कि मटन टिके मिठा लगुला एवरेज जदि आप खाइबे से लच्छा परोटा सहित खाइबे मस्त लगे। हाँ आउ गोटे जिनस पकोड़ा मझे मगेली आपको वीडियो मैंने जस्ट मैंने कौन कले जो गोटे फास्ट पीसटा खाइली ना रेकर्ड स्विचटा चिपी नी बुझे तो रेकर्ड है मुझे आसिक देखला बेलू रेकर्ड मैंने मुझे प्रोब्लेम होगा तो फास्ट किसी सेकंड मुझे रेकर्ड करनी कि मुझे रेकर्ड कर तो ये देखो पकोड़ा बेस्ट पुदीना आ तो पियाज गोटे जिन देखिली जहाँ सब कम्बिनेसन बन ना मैंने से चटणी हो
ମାନେ ଚଟଣ ଫ୍ଲେଭର ହିଁ ଅଲଗା ଲାଗୁଛି କେମିତି ପୁଦିନା ଟିକେ ତେନ୍ତୁଳି ପଡ଼ିଲା ଟିକେ ବେଶୀ ଖଟାଳି ଲାଗୁଛି ବୁଝିବ ତ ମାନେ ମାନେ କାହାକୁ କ'ଣ ହେଲେ ଭଲ ଲାଗିବ ସେଇ ଅନୁସାରେ ବନାଇଛି ଗୋଟେ ଖାଉନୁ ପିସ୍ଟା ଖାଇଲୁଣୁ କେତେ ଲାଗୁଛି ହଁ ପୁରା ସଫ୍ଟ ପରଫେକ୍ଟ ଅଛି ପକୋଡ଼ାର ବେକର ବହୁତ ଦୂରରୁ ଆସିଛି ଯଦି ଘର ପାଖରେ ଥାନ୍ତା ମୁଁ ଡେଲି ଆସି ପକୋଡ଼ା ଖାଇଥାନ୍ତି ସଫ୍ଟ ଅଛି ବହୁତ ସମୟ ମ୍ୟାରିନେସନ୍ କରି ରଖିଛନ୍ତି ଖାସ୍ କରି ପକୋଡ଼ାର ଯେଉଁ ଚଟଣଟା ଦେଇଛନ୍ତି ନା ଆପଣ ତ ଦେଖୁଥିବେ ପୁଦିନା କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ପୁଦିନା ଟାଇପ୍ର ମାନେ ଫ୍ଲେଭର ଆସୁନି ପୁଦିନା ଆସୁଛି କିନ୍ତୁ ତାର ଟିକେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଅଲଗା ଫ୍ଲେଭର ଆସୁଛି ଯେମିତି ଟିକେ ତେନ୍ତୁଳି ମିଶିଲା ଟାଇପ୍ର ଆଉ ମେନ୍ ହେଉଛି ପକୋଡ଼ା କଥା ମୁଁ କିଛି କହିବିନି କାହିଁକିନା ମୁଁ କହିଦେଉଛି ଫାଷ୍ଟରୁ ଗୋଟିଏ କଥା ମୁଁ ଆଜି ଆକେ ମୋ ଲାଇଫ୍ରେ ମୁଁ ଯେତେ ପକୋଡ଼ା ଖାଇଛି ସବୁ ଜାଗାରେ ଟୋଟାଲ୍ ମୋ ଜୀବନରେ ମୁଁ ଯେତେ ବି ପକୋଡ଼ା ଖାଇଛି ସବୁଠୁ ଏଇଟା ଏବେ ବେଷ୍ଟ ଅଛି ହଁ ଆଗକୁ ଆଉ କିଏ ଆସିବ ମୋତେ ଭଲ ଲାଗିବ ଯଦି ମୁଁ ତାକୁ କହିବି ବେଷ୍ଟ କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଏବେ ମୁଁ ଯେତିକି ପକୋଡ଼ା ଖାଇଛି ତା ଭିତରେ ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ପୁରା ଜୁସି ଚିକେନ୍ ପୁରା କ୍ରିସ୍ପି ବାହାର ମାନେ କ'ଣ କହିବି ପୁରା ଫ୍ଲେଭର ମାନେ କ'ଣ କହିବି ମାନେ କଲର୍ ବି ନାହିଁ ସେଥିରେ ସେ ପକୋଡ଼ାରେ କଲର୍ ନାହିଁ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା କହିବା କଥା ନାହିଁ ଆଉ ଖାସ୍ କରି ଯେମିତି କହିଲି ତାଙ୍କ ଚଟଣଟା ପୁଦିନା ଆଉ ତା ଦେହରେ ଟିକେ ହାଲକା ତେନ୍ତୁଳି ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି ଟିକେ ଖଟାଳିଆ ଆଉ ପିଆଜ ସ୍ଲାଇସ୍ ପିଆଜ ଓ ମାନେ ପୁରା ବୋବାଲ ବୁଝିପାରିଲ ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା ମାନେ ପକୋଡ଼ାଟା ମୋତେ ଖାସ୍ କରିକି ବିରିୟାନୀ ପକୋଡ଼ାଟା ଏତେ ଭଲ ଲାଗିଲା ମୁଁ ପକୋଡ଼ା ତ କେବେ ଭୁଲି ପାରିବିନି ପକୋଡ଼ାଟା କେବେ ଭୁଲି ପାରିବିନି ମୁଁ ତ ଜାଣିଛି ଆପଣମାନେ ଆଗରୁ ଟ୍ରାଏ କରିଥିବେ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ମୋତେ ରେକମେଣ୍ଡ କଲେ ଯଦି କିଏ ଟ୍ରାଏ କରୁନାହାନ୍ତି ତ ନିଶ୍ଚୟ ଯାଆନ୍ତୁ ବିରିୟାନୀ ଯେବେ ଖାଇବେ ନା ଗୋଟେ ଗରମା ଗରମ ପକୋଡ଼ା ଏଠି ଖାଇବେ ତାପରେ ମଜା ଆସିବ ବୁଝିପାରିଲ ତ ପକୋଡ଼ାରେ ଯେତେ ତାରିଫ କଲେ ବି କମ୍ ହେବ ଏଇଟା ହେଉଛି ରିଭ୍ୟୁ ଆଉ ଏବେ ଆସିକି ଘରେ ପହଞ୍ଚିଗଲି ଏବେ ଯାଉଛି ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟ୍ କରିବି ଫେର କାଲିକି ପକେଇବାର ଅଛି ଆଉ ଆମର ସଣ୍ଡେ ଭିଡ଼ିଓ ଆସିବନି ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ସେ ସଣ୍ଡେ ପୁରା ଷ୍ଟାନଲି ଆର ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଟାଇମ୍ ଦିଆହେବ ସଣ୍ଡେ ଭିଡ଼ିଓ ଆସିବନି ଫେର ମଣ୍ଡେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବ ଡେଲି ବ୍ଲଗ୍ସ ଆଉ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓଟା କେମିତି ଲାଗିଲା ସେ କମେଣ୍ଟ କରି କହିବେ ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଲା ନିଶ୍ଚୟ ସାଙ୍ଗମାନେ ସେୟାର କରିବେ ଦେଖା ହେବେ ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍ରେ ରହିଲି ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।